ये आज ये आपको हमारी न्यू फ्रिज दिखाएगा। बाय। ये है जूस रैक और ये है अचार वगैरह और ये है चॉकलेट रैक और यहाँ फ्रूट्स वगैरह रखे हुए हैं। चलो हम तो फ्रीज़र देखते हैं ऊपर का। हाँ, यहाँ पर आइसक्रीम वगैरह वगैरह रखा है। फ्रीज होने की चीज़ें ही हैं और नीचे